अदब गली हर तरफ दूर तक दश्त ही दश्त था, कोई साया न था। धूल थी जो कहीं एक पल के लिए बैठ पाती न थी। ऐसी रफ्तार से चल रही थी हवा, कुछ भी दिखता न था। सिर्फ मैं ही नहीं, मेरा घोड़ा भी था प्यास से जां बलब, और हद्दे नजर कोई चश्मा न था। बाग की बात तो दूर की बात है, एक शजर भी न था। थी थकन इस कदर, मंजिलों की लगन तो रही एक तरफ, रास्ता भूल जाने का डर भी न था। क्या सराए कहीं कोई नजदीक है? किस तरह जानते उस घड़ी उस जगह, कोई वाकिफ तो क्या कम खबर भी न था। शाम होने को थी, रोशनी की मदद खत्म होने को थी। रात कैसे, कहां, किस तरह से कटे, दिल था उलझा हुआ इन सवालात में, बात को काटती अनकही बात में। ऐसे हालात में यक बयक एक परिंदे की आवाज सी कान में जो पड़ी, ध्यान में रक्स करने लगी तितलियां, आंख में नित नए ख्वाब सजने लगे, कब से सोए हुए साज बजने लगे। और फिर यूं लगा जैसे यकदम कहीं बेसितारा किसी फैलती रात में गहरे बादल की जद से निकल आए चांद, कैद से कोई पंछी हो जैसे रिहा, और किसी ताक में जल उठे जिस तरह से अचानक दिया, और यादों का एक टूटता सिलसिला रुक के ठहरे, मिले और फिर हो रवां, रोशनी सी हुई, और फिर दम बदम पास आने लगे एक सराय की मौजूदगी के निशान, और दिल की तरह थकते घोड़े की रफ्तार भी एकदम तेज तर हो गई, और खुशी से मेरी आंख तर हो गई। मैंने देखा वहां एक चश्मा भी था, जिसके पहलू में एक खुशनुमा बाग था, और वो आबाद था। एक अजब सी महक के तहय्युर में गुम, गीत गाते परिंदों की चहकार थी, हर तरफ एक रंगों की यलगार थी। एक खुली सी जगह, ऐसा माहौल था जैसे महफिल यहां कोई जमने को है, मुतरिबों ने अभी साज छेड़े न थे, अपनी अपनी जगह लोग बैठे न थे, फिर भी लगता था यूं बज्म सजने को है। इससे पहले कि मैं अपने घोड़े की थकती हुई पीठ से अपने रखते सफर की गिरा खोलता और उसे बांधता, जाने किस समत से एक आहट हुई और सराय का मालिक वहां आ गया। उसने रोका मुझे कुछ भी करने से और बेरुखी से कहा, या तुम्हारे लिए कुछ मुयस्सर नहीं, जितनी गुंजाइशें थी वो पुर हो चुकी, आज खाली यहां कोई बिस्तर नहीं। इससे पहले कि मैं उससे कुछ कह सकूं, वो अचानक मुड़ा और चला भी गया, साथ उसके मेरा हौसला भी गया। एक पल में हर एक शय धुआं हो गई, बेनिशां हो गई। मैंने आंखें मली और देखा तो फिर कुछ नहीं था वहां, लोग, चश्मा, परिंदे, शजर, कुछ न था। उसका मालिक न था, वो सराय न थी, था गुमा ही गुमा, मोतबर कुछ न था। दूर तक एक ठहरा हुआ वक्त था, सिर्फ मेरी थकन थी मेरी हमसफर, और चारों तरफ द
दश्त ही दश्त था।